अस्सलामुअलैकुम गाइस। तो उम्मीद है कि सब खैर खैरियत से होंगे। तो वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो यार आज हम अब लोग लेके आएंगे नए परिंदे, ठीक है। तो क्या नाम है, पहले तो डालते हैं अपने पुराने परिंदों को डाइट, फिर चलेंगे मार्केट। तो आप लोगों को दिखाता हूँ मैं अपने पुराने परिंदे। तो आ जाएँ फिर। तो यार निकाल लिए हम लोगों ने अपने पुराने परिंदे बाइट, तो आप लोगों को दिखाते हैं। ये चेक करें, ये हमें हमारे दोस्त की तरफ से गिफ्ट मिले थे, ठीक है। तो अभी इन लोगों को निकालते हैं बाइट और दिखाते हैं आप लोगों को। देखें ये सबको ही निकालते हैं, इनको भी निकालते हैं। ये इसके काम कर लो, इसको भी निकालते हैं बाइट। तो ये सारे परिंदे आ चुके हैं बाइट, ठीक है। तो यार ये मैंने इन लोगों के लिए क्यारी बनाई थी ताकि ये इसके अंदर खेल सकें। तो कैसे लग रहे हैं परिंदे, ठीक है। इनकी करते हैं अभी डाइट सुबह की, तो फिर लेने चलेंगे परिंदे। और तो आप लोगों को दिखाता हूँ मैं। तो लेके आते हैं हम लोग अपने परिंदे। तो आजे फिर चलते हैं आजे। यार हम लोग लेके पहुंच चुके हैं अपने परिंदे घर वापस। तो आप लोगों को दिखाते हैं कौन सा परिंदे लेके आया हूँ मैं। आ रहे ये देखें जी, मैं लेके आया हूँ बतखें। कैसी लग रही हैं फिर ये लोग, तो कमेंट में ज़रूर बताना कैसी लग रही हैं। आप लोगों को बाइट निकाल के दिखाता हूँ मैं। ये देखें जी, अभी मैं निकालता हूँ बाइट इन लोगों को। ये दूसरे देखिए कैसे भागते भागते आ रहे हैं सारे। ये देखिए यार, ये देखें अभी ये लोग डर रहे हैं बहुत। तो यार अभी हो चुकी है शाम। तो इन लोगों की पहले तो शाम की डाइट करते हैं और अभी इसको इन चीज़ों वगैरह को अंदर डालते हैं, फिर आप लोगों को दिखाते हैं। ये देखें ज़रा, सारे इधर ही घूम रहे हैं। ये इसके काम चेक करें। ये बताना ज़रा कमेंट में कैसी लग रही है, ठीक है, ज़रूर बताना। ये हम लोग लेके आए हैं नए परिंदे, ठीक है जी। अब इन लोगों को डालते हैं वापस, फिर आप लोगों को दिखाता हूँ मैं। अभी हम लोग करते हैं अपने परिंदों की डाइट, तो तैयार करते हैं और फिर आप लोगों को दिखाते हैं। तो आ जाए फिर। ये देखिए जी, इन लोगों की गीली रोटी है और अब मैं डाल देता हूँ इनको, ठीक है। देखिए जी कैसे खा रहे हैं माशाल्लाह। अब मैं डालता हूँ दूसरे वाले को, इसको फिर इनको डालते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं। ये रही नीचे वाले की, इसको भी डालते हैं। ये डाल दी जी, इसको भी डाइट, इसको भी डाल दी। अब ऊपर वाले रह गए और इनको रह गए, डालते हैं इन लोगों को भी। तो इन लोगों को भी डाल दिया हम लोगों ने डाइट, ठीक है। अब रह गए ये छोटे चूजे और वो हमारी डक्स, इनको भी डालते हैं और फिर मिलते हैं आप लोगों को। हो चुकी है सबकी डाइट मुकम्मल। अब इन लोगों को करते हैं अंदर, फिर आप लोगों को दिखाते हैं जी। ये देखें जी, हो चुकी है अब सबकी डाइट मुकम्मल। तो इन लोगों को कर दिया हम लोगों ने अंदर शिफ्ट और आप लोगों को दिखाते हैं। ये चेक करें, ये रही हमारी डक्स, ये बाकी सारे जानवर, ठीक है जी। सबको खाना पीना कर दिया सबका, और क्या नाम है, अब आप लोगों को मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।